हेलो दोस्तों मैं शुभ हलदार आपको स्वागत करता हूँ आपका ही चैनल टेक्नोलॉजी परिवार में मेरे पास कुछ दिनों से कमेंट आ रहा है कि भाई यूट्यूब बेल यूट्यूब वीडियो पर कैसे लगाए तो आप समझ ही गए होंगे आज के वीडियो के टॉपिक क्या है तो बात को लंबा ना करके चले वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले आपको बताना चाहूँगा आप वीडियो देख कर चले जाते हो वीडियो को लाइक नहीं करते ये गलत बात है ना भाई तो वीडियो को फटाफट से लाइक करो और आप चैनल में नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में जो घंटा है उसे दबा देना ऐसे करने से क्या होगा मैं जब जब वीडियो अपलोड आप करूँगा आपके पास पहले नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों आपको पहले क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है उसके बाद आपका चैनल वेरीफाई किया होगा तो बस थामबेल ऑप्शन आएगा और नहीं तो चैनल वेरीफाई नहीं करने से आपका थामबेल ऑप्शन नहीं आएगा तो पहले आप चैनल वेरीफाई कर लीजिए और अगर आप चैनल वेरीफाई कैसे करते हैं ये नहीं जानते तो आई बटन पे ऊपर में देखिए आई बटन पे चैनल कैसे वेरीफाई करते हैं उसका लिंक मैं दे दूँगा आप उधर से भी देख चैनल वेरीफाई कर सकते हैं तो चलिए एक चैनल वेरीफाई हो होने के बाद यूट्यूब का जो एप्लीकेशन है क्रोम ब्राउजर में उधर आप क्लिक करेंगे या फिर आप यूट्यूब डॉट कॉम लिख कर सर्च कर सकते हैं तो चलिए है सर्च कर ही लेते हैं यूट्यूब ये देखिए आ गया है इसमें क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए आपका चैनल खुल गया तो इसके बाद आप ऊपर में राइट साइड के ऊपर में देखिए एक थ्री डॉट से इधर इधर आपको क्लिक करना होगा तो इसके बाद देखिए नीचे में एक ऑप्शन है डेस्कटॉप साइट इधर आपको क्लिक करना होगा तो ये क्लिक करने से क्या होगा आपका जो यूट्यूब का जो होम पेज है ना वो लैपटॉप की तरह काम करने लगेगा तो चलिए इसके बाद देखिए पहले जूम करके दिखाता हूँ ये देखिए कोने में एक आपका लोगो जो चैनल लोगो है वो दिखाएगा तो उधर आप क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए इधर ऑप्शन आ जाएगा बहुत सारी इधर आपका जो ऑप्शन है यूट्यूब स्टूडियो तो यूट्यूब स्टूडियो से आप कैसे वीडियो अपलोड करके थामबेल लगा सकते हैं ये पहले दिखा देता हूँ इसके बाद वाई स्टूडियो जो एप्लीकेशन है जो प्ले स्टोर से मिलता है उसमें भी आप कैसे थामबेल लगा सकते हैं यह इसके बाद दिखाएंगे तो चलिए पहले यूट्यूब स्टूडियो क्रोम ब्राउजर के जो है उधर कैसे हम थामबेल लगा सकते हैं ये देख लेते हैं तो चलिए इसको क्लिक कर लेते हैं देखिए इधर एक ऑप्शन है तीर वाला जो ऑप्शन है उधर आप क्लिक करेंगे इसमें क्लिक करके आप वीडियो अपलोड कर सकते ये तो आप जानते ही होंगे तो फिर से मैं बता देता हूँ तो इसके बाद इधर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपके जो फाइल है वो फ़ाइल आप चूज़ कर लेंगे तो फ़ाइल चूज कर लेते हैं चलिए इसके बाद आपका जो जिधर जो वीडियो रखा हुआ है वो वीडियो आप सिलेक्ट कर लेंगे तो चलिए हम कोई भी एक वीडियो चूज करके आपको दिखाते हैं जे की थाम्बेल कैसे लगा सकते हैं ठीक है ठीके ना ठीक है ये वीडियो हम अपलोड करेंगे तो चलिए अपलोड कर लेते हैं ये देखिए आ गया है तो आप वेरीफाई यूट्यूब चैनल वेरीफाई करेंगे तो ये वाला ऑप्शन दिखाएगा नहीं तो आपका ये वाला ऑप्शन नहीं आएगा ठीक है ना ये देखिए इधर लिखा है अपलोड थामबेलिंग इधर आप क्लिक करेंगे तो आपका कोई भी जो कोई भी थंबनेल है वो सिलेक्ट कर लेंगे तो चलिए हम देख लेते हैं ये देखिए हम ये सिलेक्ट करने वाले हैं कि यूट्यूब थंबनेल कैसे लगाए ठीक है ना तो आपका यूट्यूब थंबनेल लग गया है इसके बाद आप देखिए अपलोड होने शुरू हो गए तो इसके बाद अपलोड हो जाने के बाद इधर इधर सेव वाला ऑप्शन आएगा वो आप सेव कर देंगे तो ये वीडियो आपको डैशबोर्ड पर नज़र आएगा ठीक है ना तो चलिए इसके बाद हम बैक कर लेंगे इसके बाद फोन के होम पेज पर आ जाएंगे इसके बाद वाई टी स्टूडियो खोल लेंगे तो चलिए खोल लेते हैं ये देखिए वाई टी स्टूडियो खोल लिया है इसके बाद देखिए आपका जो चैनल वो इधर दिखाएगा तो और एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि आप पहले वाई टू स्टूडियो पर लॉगिन कर लेना है उसके बाद ही ये सब आप देख सकते हैं इसके बाद आपका चैनल में जो जो वीडियो है वो इधर दिखाएगा इसके बाद व्यू मोड पर क्लिक कर देना तो इसके बाद आपका सारी वीडियो इधर दिख जाएगा इसके बाद आप जिस वीडियो पर थंबनेल लगाना चाहते हैं उस वीडियो पर क्लिक करेंगे तो चलिए फास्ट वीडियो पर ही दिखा देते हैं थंबनेल लगाना चाहते हैं ये देखिए ठीक है, है। इसके इसके बाद देखिए ऊपर में एक पेंसिल वाला ऑप्शन दिखा रहा है उधर आप क्लिक करेंगे ठीक है इसके बाद देखिए थाम के ऊपर एक पेंसिल वाला जो ऑप्शन दिखा रहा है उसमें हम दोबारा क्लिक करेंगे ठीक है तो देखिए इसके बाद नीचे एक चेंज वाला ऑप्शन है उधर आप क्लिक करके आपका थाम चेंज कर सकते हैं नए थाम लगा सकते हैं, ठीक है ठीके? और और एक बात आप यूट्यूब का चैनल वेरीफाई नहीं करेंगे तो ये ऑप्शन नहीं आएगा ठीक है ना तो चलिए आपको दिखा देता है चेंज वाला ऑप्शन पर क्लिक करके ये देखिए आप जो कोई भी वीडियो लगा लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं ठीक है ना तो आज के वीडियो इतना ही मिलते हैं नए वीडियो पर बाय बाय स्टेच्यून